क्विज वेदा में आपका स्वागत है, जहां सवालों में छुपे हैं ज्ञान के राज। सवाल है, ऐसा क्या है जो टूटने पर भी आवाज नहीं करता? ए. सपना, बी. शीशा, सी. दिल, डी. मोबाइल। तो आपका जवाब क्या है? कमेंट में जरूर बताइए और देखते हैं कितनों को आता है सही उत्तर। और सही जवाब है ए. सपना। सही जवाब दिया तो बधाई हो। ऐसे और सवालों के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपना जवाब कमेंट में जरूर लिखिए।